सर्दी एक बहुत आम बीमारी है जो जरा सा बदलते मौसम के साथ मनुष्य के शरीर में धरना दे देती है। सर्दी जुकाम में आपकी नाक बंद हो जाती है, सांस लेने में तकलीफ होती है, गले में खराश व ब्लॉकेज हो जाता है। मौसम के बदलाव के साथ ही स्वास्थ्य में भी कुछ बदलाव देखे जा सकते हैं, जिनमें से सर्दी जुकाम का होना बहुत ही आम बात है। बदलते मौसम का शरीर पर भी प्रभाव पड़ता है। ऐसे में घरेलू उपचार स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होते हैं और इनके कोई दूसरे गलत परिणाम भी नहीं होते, साथ ही इन्हें आसानी से किया जा सकता है। तो आइए दोस्तों, आज हम अपने चैनल दीपावली में आपको सर्दी जुकाम के कारण एवं उनका घरेलू उपचार बताने जा रहे हैं। सब्सक्राइब करिए दीपावली चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सर्दी जुकाम के कारण कुछ इस प्रकार से हैं। वायरल इन्फेक्शन, सामान्य जुकाम, फ्लू, अधिक सिगरेट पीने से। बाजार में सर्दी जुकाम के लिए बहुत सी दवाई, सिरप मिलते हैं, लेकिन इसके दुष्परिणाम भी बहुत हो सकते हैं। इससे सूखी खांसी जैसे परेशानी हो सकती है। मैं आज आपको इससे निपटने के लिए घरेलू नुस्खे बताती हूँ, जो प्राकृतिक होने की वजह से कोई नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। सर्दी जुकाम तथा गले में खराश के लिए घरेलू उपचार। सबसे पहले हल्दी। हल्दी बहुत अच्छी प्राकृतिक औषधि है। गर्म प्रवृत्ति के होने की वजह से ये सर्दी जुकाम में बहुत जल्दी असर दिखाती है। रात को सोने से पहले हल्दी का दूध सर्दी जुकाम में फायदेमंद होता है। इसके लिए दूध में हल्दी डालकर उबालते हैं और इसे गरम गरम पीने से गले के दर्द को राहत मिलती है, पर इसे लेने के बाद ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। हल्दी को नमक के साथ गर्म करके उसे गर्म पानी अथवा दूध के साथ लेने से भी गले का दर्द, खराश में राहत मिलती है। हल्दी के चूर्ण को पीने व शहद के साथ मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। दूसरी चीज है अदरक। सर्दी की दवाई के रूप में अदरक बहुत पॉपुलर दवा है। ये बहुत जल्दी अपना असर दिखाता है। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। अब 1 कप पानी में डालकर इसे उबालें। अब इसे दिन में 3 से 4 बार पिएं। इसे कुछ दिनों तक करें, जब तक आपको आराम नहीं मिल जाता। आप चाहें तो इसमें नींबू व शहद भी मिला सकते हैं। इसके अलावा आप अदरक के कुछ टुकड़े दिन में कभी भी चबाएं। गले में खराश इससे दूर होगी। रात को सोने से पहले अदरक के रस को शहद के साथ लेने से गले के दर्द तथा खराश में राहत मिलती है। इसे लेने के बाद पानी ना पिएं। फिर है नींबू। नींबू को सर्दी दूर करने के लिए कई तरह से उपयोग किया जा सकता है। नींबू में ये प्रॉपर्टीज होती हैं कि ये सर्दी के समय उसमें होने वाली बेचैनी को दूर करता है। नींबू खाने से विटामिन सी मिलता है, जिससे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। घर में प्राकृतिक रूप से सिरप बनाएं। इसके लिए 2 टेबलस्पून नींबू के रस में 1 टेबलस्पून शहद मिलाएं व इसे दिन में कई बार पिएं। इसके अलावा नींबू के रस में शहद व काली मिर्च मिलाकर भी पिया जा सकता है। लहसुन। सर्दी में लहसुन खाना भी बहुत फायदेमंद होता है। 1 कप पानी में लहसुन की कलियां डालकर उबालें। फिर इसमें 1 टेबलस्पून ऑरिगेनो डालकर उबालकर थोड़ा ठंडा होने दें। अब इसमें शहद डालकर पी लें। लहसुन को क्रश कर लें। अब इसमें कुछ बूंदें लौंग के तेल व शहद मिलाकर पिएं। लहसुन को अपने खाने में भी शामिल करें। गरम दूध। रात को सोने से पहले गरम दूध में शहद डालकर पिएं। आप इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं। रात को अच्छी नींद आएगी व सर्दी में भी आराम मिलेगा। प्याज। सर्दी में सबसे आसान है प्याज को काटकर उसे सूंघना। इसे सूंघने से बंद नाक भी खुल जाती है। आधी चम्मच प्याज के रस को 1 चम्मच शहद के साथ मिलाकर खाएं। दिन में 2 बार इसे खाने से सर्दी जल्दी ही ठीक हो जाएगी। गुनगुने पानी से कुल्ला करना। गले की खराश को कम करने अथवा राहत पाने के लिए गुनगुने पानी में नमक डालकर कुल्ला करना फायदेमंद होता है। गुनगुने पानी के साथ नमक जब गले से होकर जाता है तो सूजन कम होती है, जिससे गले में दर्द तथा खराश में राहत मिलती है। हर्बल चाय। सर्दी जुकाम के समय हर्बल चाय बहुत फायदेमंद होती है। इस चाय में अदरक, तुलसी के 5 से 6 पत्ते, इलायची, लौंग तथा काली मिर्च के पाउडर को पानी में चाय पत्ती के साथ डालकर उबालते हैं। फिर उसमें मिल्क डालकर उसे कुछ देर उबालकर चाय बनाते हैं, जिसे गरम गरम पानी में गले में खराश तथा सूजन से राहत मिलती है। गरम पानी।
दिन भर कुनकुना पानी लेने से भी सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। भाप लेना, अगर नाक बंद है या बहुत अधिक बलगम आपको तकलीफ दे रहा है तो उबलते पानी का बाल्टी अथवा किसी बड़े बर्तन में डालकर उसकी भाप लेने से तुरंत राहत मिलती है। इस पानी में आप नीलगिरी तेल भी मिला सकते हैं, इससे बहुत जल्दी आराम मिलेगा। बादाम में बहुत से पोषक तत्व होते हैं जो सर्दी की बीमारी को भी ठीक कर सकते हैं। 5 से 6 बादाम को रात भर पानी में भिगोएं। अब इसका पेस्ट बनाएं। पेस्ट में 1 टीस्पून बटर मिलाएं। अब इसे दिन में 3 से 4 बार खाएं। इसे तब तक लें जब तक आपको सर्दी से आराम न मिले। गाजर का जूस, गाजर में बहुत से विटामिन व मिनरल होते हैं जो सर्दी जुकाम में आराम देते हैं। 4 से 5 गाजर का जूस बनाएं। इसमें कुछ मात्रा पानी की भी मिलाएं। अब इसमें 1 टीस्पून शहद मिलाएं। दिन में इसे 3 से 4 बार पिएं। तेल की मालिश, शीत की वजह से भी कई बार सर्दी जुकाम हो जाता है। इससे बचने के लिए जरूरी है कि आप शरीर में गर्माहट रखें। इसके लिए आप सरसों के तेल में लहसुन की कलियां डालकर उबालें। अब इसे गुनगुना करके सोने से पहले तलवों व सीने में लगाएं। वीडियो में दिए गए सभी उपचार घरेलू हैं जो बहुत आसानी से किए जा सकते हैं, साथ ही इनके कोई अन्य नुकसान नहीं है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही दीपावली चैनल को सब्सक्राइब करें।